एक बड़े और घने जंगल में एक बंदर पेड़ पर रहता था। उस पेड़ के नीचे एक नदी बहती थी जिसमें एक मगरमच्छ रहता था। एक दिन मगरमच्छ ने बंदर से दोस्ती करने की सोची और रोज उसे नदी के किनारे आने के लिए कहने लगा। बंदर और मगरमच्छ अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन मगरमच्छ ने बंदर से कहा कि उसकी पत्नी बीमार है और वो बंदर का दिल खाने से ही ठीक हो सकती है। उसने बंदर को नदी के दूसरे किनारे ले जाने का प्रस्ताव रखा। बंदर समझ गया कि मगरमच्छ की मंशा क्या है। उसने चालाकी से कहा कि उसने अपना दिल पेड़ पर छोड़ दिया है। उसे लेने के लिए वापस चलने को कहा। जैसे ही मगरमच्छ ने बंदर को वापस पेड़ के पास पहुंचाया, बंदर तेजी से पेड़ पर चढ़ गया और मगरमच्छ को मूर्ख बनाकर भाग गया।